दिमाग पे चोट लग गई तो क्या होगा, आधी पगलानी तो हो ही, पूरी पगला जाओगे तो क्या करेंगे। वैसे ही तुम मेरी पागलों वाली हरकतें करती फिरती हो रोडों पे। ध्यान से रहने तो छोड़ो ये कहानियाँ, कहानी नहीं सुना रहे, बतला रहे तुमको। रहने तो तुम वैसे ही आधी पगलानी दीवानी मस्तानी हो, चोट लग गई दिमाग में तो पूरी पगला जाओगे तो कैसे बर्दाश्त करेंगे। हाँ दीवानेपन की सब निशानियाँ, जाओ गिरो पड़ो जो मर्जी आए करो, हम तो समझा रहे थे, नेकी का जमाना ही नहीं है। बस